बैटरी वो फिल्टर जाती आ वाली पैप आ दे पावर स्टीयरिंग इत्थे लगदा जाके लग्या लगदा नॉर्मल स्टीयरिंग है पावर तो लवा ही लवांगे आ चीज़ां यार मेन होंदियां ने आ चीज़ां गलियां होइयां दिंदे ने साले बाकी ये चीज़ नवीं बिल्कुल साफ चीज़ चाहिए सी आपां नूं ये चीज़ साफ आ वो चीज़ कोई गली नहीं हुई उधरों नहीं गली हुई इंजन भी सैट आ बिल्कुल कोई लीकेज नहीं हैगी इंजन च बिल्कुल साफ पिया वा इंजन नंबर वो इंजन तो चैसी नंबर का देख लिए अल्लाह चला मोड़ गड्डी सुच सच सारे है ने